हेलो दोस्तों, जय श्री राम, जय हनुमान। आज फिर हम आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेकर आए हैं जिसके बारे में आप सभी जानते हैं और परेशान भी बहुत हैं। ये एक ऐसी बीमारी है जो भारत में हर दूसरे आदमी के पाई जाती है, जिसे नींद में खर्राटे आना कहते हैं। जिस आदमी को खर्राटे आते हैं उसे कुछ पता नहीं होता और उसका पड़ोसी बराबर में सोने वाला आदमी बहुत परेशान होता है। ये एक ऐसी बीमारी है जिसका कोई डॉक्टरी इलाज नहीं है। दवाई बताने से पहले हम आपसे अनुरोध करते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। और लाइक भी हमारे वीडियो को जरूर करा करें और कमेंट में बताया करें कि आपको किस बीमारी की दिक्कत है ताकि हम आपको दवाई बता सकें। क्योंकि दवाइयों को ढूंढने में और बताने में काफ़ी समय लगता है। इस समय का सदुपयोग आपके द्वारा होना चाहिए। अब हम आपको दवाई बताते हैं। खर्राटे आने की बीमारी में सबसे अच्छी दवाई दुनिया में शुद्ध भारतीय नस्ल की देसी गाय का देसी घी, जो सही प्रोसीजर से बनाया गया हो। जो इसकी बनाने की प्रक्रिया है उसी प्रकार बनाया गया हो। दूध को गर्म करना मिट्टी के बर्तन में, फिर उसको जमाना, दही बनाना, फिर उससे मक्खन निकाल कर उसे गर्म करना और उसके बाद घी तैयार होता है। घी एक में आयुर्वेद में ऐसी दवाई है, ये जितना भी पुराना होता है उतना ही ये महंगा और अच्छा होता है। घी आयुर्वेद का अमृत है और हर बीमारी का इलाज है। ये विष का नाश करने वाला भी है। कैसा भी विष हो उसका इलाज घी है। और घी आजकल डॉक्टर खाने को मना करते हैं, जो बहुत ही गलत है। आपको घी खाना जरूर चाहिए, लेकिन घी गौ माता का ही होना चाहिए। अब आपको इसका करना क्या है? सोते समय 3-3 बूंद नाक में, दोनों नासिका में डालने से हफ्ते भर में आपका खर्राटे लेने का जो प्रक्रिया है, ये बीमारी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। आप इसे दीर्घ काल तक करें ताकि आने वाले भविष्य में यह बीमारी ना लगे। आशा है आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी और आप इससे सहमत जरूर होंगे, इसका फायदा जरूर उठाएंगे। जय श्री राम, जय हनुमान।